हेलो एवरीवन, I'm डॉक्टर आसिफ, स्पाइन एंड स्पोर्ट्स इंजरी स्पेशलिस्ट। आज हमारे साथ मिस्टर सचिन हैं, जो कि ऑफिस में कंप्यूटर पे बैठने की वजह से जिनका जो लंबर कर्व था वो स्ट्रेट हो गया था और ही वाज सफरिंग विद द लो बैक पेन सिंस वेरी लॉन्ग टाइम। सो इनसे एक बार बात करेंगे कि क्या इशू हुआ था और कब से इशू हो रहा था और अभी क्या इनका स्टेटस है। सो सचिन, ये दर्द कब स्टार्ट हुआ था आपको? ये 1.5 से 2 महीना हो गया था। 1.5-2 महीने हो गए। और क्या रीजन था इसका? रीजन ये था, थोड़ा मेरा ऑफिस में कंप्यूटर पे बैठने से हो गया कंप्यूटर था पे। और एक्सरसाइज करने से हो गया था। एक्सरसाइज भी कर रहे थे, जिम कर रहे थे? हाँ जी, जिम करता था। जिम में एक्सरसाइजेस कर रहे थे। वो डेडलिफ्ट की एक्सरसाइज की थी, Deadlift उससे की। थोड़ा मेरा बैक में ज्यादा पेन स्टार्ट हो गया। सो एक तो इनका ऑफिस में बैठने की वजह से पॉस्चर में अलाइनमेंट हुआ, उसके बाद इन्होंने जिम में डेडलिफ्ट एक्सरसाइज की जिससे इनको एलबीए डेवलप हो गया, लो बैक पेन डेवलप हो गया। और उसके बाद जब हमने इनका कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट शुरू किया, तो अभी जो कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट आपने लिया है तो उसके बाद आपको अभी कैसा लग रहा है? मेरे को पहले से मैं बहुत बेटर हूँ। पहले काफी प्रॉब्लम हुई थी, दर्द हो रहा था, मगर आप सर के पास आने के बाद मैं बिल्कुल ठीक हो गई। तो इनका जो पेन है बेसिकली वो पेन अब काफी कम है, जैसा इन्होंने खुद बताया, पेन नहीं है ऑलमोस्ट। तो इसके बाद जो है इनको हमने कुछ एक्सरसाइजेज बताई हैं, जो एक्सरसाइज ये फॉलो करेंगे। और एक्सरसाइज भी करना जरूरी होता है, जो बैक की एक्सरसाइजेज हैं, ताकि जो आपका पॉस्चर खराब हुआ है वो पॉस्चर मेंटेन रहे। तो एक सेशन हम आपका अभी सचिन का करेंगे, कायरोप्रैक्टिक के थ्रू इनका जो एडजस्टमेंट करेंगे वो आपको दिखाएंगे। आइए। बिल्कुल लूज लूज, ब्रीद आउट, शोल्डर लूज, ब्रीद आउट, बिल्कुल बिल्कुल लूज। यस, छोड़ेंगे कमर को, लंबा सांस लेके सांस छोड़िए। If you have any similar issue, if you have any spinal disorder, or if you have any low back pain, or you have any disc problem, you can write down in our comment box. We'll get back to you. Thank you viewers for watching our video, and thank you for appreciation our work. Please do subscribe our channel and press the bell button so that you can get the new videos on the time. Thank you very much.